हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब भी आपका कोई मसला हल ना हो रहा हो तो ऐसे में एक तस्बीह पढ़ लिया करें। ये नबी का अमल है। 100 मरतबा अव्वल व आखिर 3-3 बार दरूद पाक के साथ 100 मरतबा आपने इस दुआ को पढ़ना है। दुआ कुछ इस तरीके से है, या रहमानु या रहीम बेहक़्क़ बिस्मिल्लाहिर रहमानिर